तो दोस्तों अगर आप इसे 3 से 4 खुराक लेंगे इस काढ़े का, तो सर्दी आपका एकदम से ठीक हो जाएगा। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। दोस्तों आज हम आप सभी को बताने वाले हैं कि हमारा तबीयत थोड़ा ख़राब हो गया। तो अभी भी कुछ है ही, अभी भी मेरा जो है अभी आप समझ सकते हैं तबीयत पूरा तरह से ठीक नहीं हुआ। सर्दी थोड़ा सा कोल्ड हो गया है और खांसी नहीं है, पर अंदर से फीवर जैसा फीलिंग हो रहा है। तो अभी हम दिखाते हैं आपको एक तुलसी का पात, वो तोड़ेंगे। तो अभी इतने सारे हमने तुलसी के पत्ते तोड़ लिए हैं और हम अभी अब जाएंगे तोड़ने सिंघार का पत्ता। तो ये देखिए, ये मिल गया तुलसी का पत्ता और इस तुलसी के पत्ते से तोड़ेंगे। तो अभी अब हम देखिए, ये है सिंघार का पेड़ और हम आ गए सिंघार के पेड़ के नीचे। अभी हम इसी पत्ता तोड़ लेते हैं। और मैंने अभी तोड़ लिया है इतना सिंघार का पत्ता और ये तुलसी का पत्ता। अब इस दोनों को मिक्स करके बनाते हैं काढ़ा सुंदर से और दिखाते हैं। देखिए, जो मेरा सर्दी है इसका देसी इलाज है ये, जो गांव में बहुत ही प्रसिद्ध है। हर जगह प्रसिद्ध है, हर जगह मिलता नहीं है, लेकिन यहाँ मिलता है। तो हम आपको बना के दिखाते हैं। तो हम पहले कर लेते हैं स्नान, और स्नान करके जब आएंगे नहा करके तो फिर हम इसको बना के दिखाएंगे आपको। तो देखिए दोस्तों, इसमें हम तुलसी पत्ता डाल दिए और ये कुछ सिंघार का पत्ता। अभी धो लेंगे इस सब को। धोने के बाद, क्योंकि इसमें जो है सो थोड़ा बहुत मिट्टी विट्टी लगा होगा, पेड़ से तोड़ के लाए थे। तो अभी इसको हम थोड़ा धो के, अभी देखिए ये थोड़ा इस बाटी इसमें इस कटोरे में इतना पानी ले लिए हैं। ये जला हुआ है थोड़ा, इसमें चाय वाय बन जाता है कभी कभी, इसीलिए हम यही कटोरा लिए हैं। इसे भी तो पकाना ही है। अब इसको क्या करेंगे, इसमें से अभी धुल गए, थोड़ा सा देर छोड़ देने के बाद ये इसका मिट्टी सब निकल गया। अब इसको हम निकाल लेंगे। हम निकाल के इसमें डाल देंगे, निकाल के डाल देंगे। अब इसको हम इतना में ये रहेगा। अब इसमें हम थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक और इसे हम 15 मिनट के लिए गैस पे चढ़ा देंगे। तो अभी हमने इस पे जो है सो गैस पे इसे डाल दिया है। इतना हल्दी, इतना नमक, देखिए दोस्तों, अभी ये 10 मिनट से खोल रहा है और इसे 5 मिनट और खोलने देंगे। इसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, कितना लाल हो गया है धीरे धीरे। तो देखिए 15 मिनट इसे हो चुका है। अब इसे हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को कर दिए बंद और अब इसे थोड़ा गर्म है तो इसे हम ठंडा होने देते हैं। देखिए पानी कितना कम हो चुका है। ये बन गया सर्दी जुकाम का दवा। तो दोस्तों अगर आप इसे 3 से 4 खुराक लेंगे इस काढ़े का, तो सर्दी आपका एकदम से ठीक हो जाएगा। और एकदम जो सीने में दर्द होता है, गले में खराश, सब ठीक हो जाता है। तो अभी हम रेडी हो चुका है, अब हम पियेंगे। हमारा आवाज़ थोड़ा भी आपको भारी भारी लग रहा होगा। तो कैसा लगा ये ब्लॉग, कमेंट में ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो लेकर के।
तब तक के लिए धन्यवाद।